तरफ जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पूरे भारत देश में सभी गरीबों को अपनी प्रधानमंत्री योजना के अंतर्गत आवास दिलवा रहे हैं, वहीं कुछ ऐसे प्रधान व ग्राम पंचायत सचिव भी हैं जो अपने फ़ायदे के लिए उस योजना का लाभ गरीबों तक नहीं पहुंचा पा रहे हैं। यहां हम बात करें भारत के उत्तर प्रदेश के जिला पीलीभीत के ललौरी खेड़ा ब्लॉक क्षेत्र की, जहां ग्राम कंजनाथ पट्टी में प्रधान रूपलाल जी जिन्होंने दूसरी बार कंजनाथ पट्टी के प्रधान बनकर कमाल संभाली है, मगर इनके गांव में विकास के नाम पर अछूता है नालियां भरी हुई हैं और गरीबों के पास सिवाय खपरेल में रहने के लिए मिट्टी का बना हुआ मकान है। अपने निजी फायदे के लिए अपने गांव में ही रहने वाले लोगों को प्रधानमंत्री योजना के अंतर्गत आवास भी नहीं दिलवा पा रहे हैं। इसी मनमानी के कारण गांव के ही निवासी मनोहर पुत्र कड़े राम, जिनका मकान खपरेल युक्त मिट्टी का बना हुआ है, उन्होंने मीडिया को बताया कि कल रात की बारिश में उनका मकान भरा कर गिर गया, जिसकी वजह से वह उनका परिवार घर से बेघर हो गया। 3 बच्चों के साथ अब उनके रहने की चिंता सता रही है। प्रधान जी के गांव में ये घटना घट गई है, लेकिन प्रधान जी रूपलाल अभी तक उनके घर का मुआयना तक करने नहीं पहुंचे। ना ही किसी अधिकारी को इसकी सूचना मिल पाई। आखिर अधिकारी को सूचना मिले तो भी कैसे, जब गाँव के प्रधान जी गहरी नींद में सो रहे हैं। प्रधान और सचिव की मनमानी के कारण क्या इसी तरह गाँव में होगा अभी विकास? गांव का विकास क्या सरकार द्वारा चलाई जा रही किसी भी योजना का इसी तरह नहीं मिल रहा है न्याय? गरीब दर भटकने को मजबूर। पीलीभीत से राजेश गुप्ता की रिपोर्ट। क्या नाम है आपका? नन्नी देवी। कहाँ की रहने वाली है? कंजनाथ पट्टी की। अच्छा, ये आपका ये घटना कैसे घटी है? ये रात बारिश में घटना गिर गया मकान। अच्छा, बारिश में? बच्चों गए कहीं नहीं लेटे थे। अच्छा, दूसरा कोई मकान भी नहीं है। तो आपका ये कच्चा मकान है, आपने क्या प्रधान जी से प्रधानमंत्री आवास के लिए ये नहीं कहा था? कई बार कही थी, प्रधान बोले मिल जाएगा, कभी सुनते भी नहीं है। क्या नाम है आपके गांव के प्रधान का? रूपलाल। अच्छा, आपके गांव में मकान प्रधानमंत्री आवास से लोगों के बने हैं? बने हैं, ऐसे 2-4 बने हैं। अच्छा, आप लोगों के नहीं बने? नहीं। अच्छा, तो आपने जो आपका मकान गिर गया है, किसी अधिकारी वगैरह को भी सूचित किया नहीं किया है? अभी किसी को नहीं किया। कहते थे कि सूचित करवा देंगे, मगर हम तो जानते नहीं। अच्छा, क्या चाहते हैं अब आप? हमारा ये चाहते हैं कि रहें कहाँ, रहने की दिक्कत है। आवास चाहते हैं प्रधानमंत्री आवास? आवास हमें जरूर मिलना चाहिए। जब सरकार मोदी की है, इस टाइम सबने निकाल रखा है, तो हमें तो चाहिए सबको। तो रहेंगे कहाँ, नहीं देगा? कहाँ रहेंगे? बाली बच्चों को लेकर कहाँ रहेंगे? कहीं तो रहने की जगह तो देंगे ही, सरकार नहीं देगी।